छोटे बच्चों को कभी कभी इतनी ज़्यादा सर्दी हो जाती है कि बच्चे परेशान हो जाते हैं। बच्चे की सूखी खांसी में 1 चम्मच शहद रोज़ उसे चटाएं, गर्म पानी से गरारा कराएं और कम से कम दिन में 2 बार भाप दिलाएं। विक्स लगाएं, बच्चे की छाती पर विक्स लगाने से आप देखिएगा बहुत ही फ़ायदा मिलेगा। और हल्दी वाला गर्म दूध दें। भाप वाले पानी में अजवाइन पीसकर 1 चम्मच डालें, फिर उस पानी से भाप दिलाएं, आराम मिलेगा। ज़्यादा तकलीफ होने पर आप डॉक्टर को या चिकित्सक को अवश्य दिखाएं।